तो ये देखो, ये पंछी हमें पेड़ के नीचे पड़ा हुआ मिला था। ये पेड़ बहुत बड़ा है जो यहीं पर हमें पड़ा हुआ मिला था। तो हमने सोचा पहले इसको साइड करते हैं। वहाँ पे बहुत सारी चींटियाँ लगी हुई थी, तो हमने पहले इसको थोड़ा साइड करा। देखो, इसको हम पानी पिला रहे हैं। चिड़िया का बच्चा बहुत तेज लग रहा, प्यास लगी थी, इसको पानी पी रहे हैं अभी। देख सकते कैसे पानी पी रहे हैं। जब हमने थोड़ी देर बाद आके देखा तो ये गायब ही हो गया। हमने हर जगह देखा फिर भी नहीं मिला, पता नहीं कहाँ गया वो। देखो, पूरी जगह हमने देख लिया, नहीं है।